दुनिया के ऐसे कुत्ते जो अपने मालिक के लिए जान भी दे सकते हैं और लास्ट वाला तो अपने मालिक के लिए शेर से भी भिड़ सकता है। नंबर 3 पर है बेल्जियन मैलिनोइस। ये दुनिया के सबसे ज्यादा स्किल्ड डॉग में से एक है। इनके अंदर स्पीड और स्टेमिना तो कूट कूट कर भरा होता है। ये इतने खतरनाक होते हैं कि अपने मालिक को बचाने के लिए अपनी जान से भी खेल जाते हैं। और नंबर 2 पर है डोगो अर्जेंटिनो। ये कुत्ता कुछ ही सेकंड में अपने टारगेट तक पहुंच के उसे चीर कर फाड़ सकता है, इसीलिए ये अपने मालिक के लिए अपने से बड़े जानवर से भी बढ़ जाता है, लेकिन फिर भी इसे सिर्फ एक ही अच्छे इंसान ने लाइक किया। और नंबर 1 पर है पिटबुल। इसके कारनामों को देखकर अमेरिका में इसे शिकारी कुत्ता भी कहा जाता है, क्योंकि ट्रेनिंग के बाद ये किसी भी हद तक जा सकता है। ये एक ऐसा कुत्ता है जो अपने मालिक के लिए हर चीज कर गुजरता है। हाँ वो भी। वैसे इनमें से तुम्हारे पास कौन सा कुत्ता